तैयार किया गया है, जो कि हमारे सेहत के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। मित्रों, इसका जो रेट है 260 रुपए का है। आप देख सकते हैं इसमें रेट है, ये रहा, आपको दिख रहा होगा। चलिए मैं दिखा देता हूँ थोड़ा पास में ले जा करके। ये देखिए इसमें रेट है इसका, ये रहा, ये है 260 रुपए का। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों इसमें जो जो इसमें मिनरल्स है, जो जो पोषक तत्व है, इस डिब्बे में सारा का सारा मेंशन है। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों यह जो डिब्बा है दिखने में भी बहुत सुंदर है, पतंजलि का, आप देख सकते हैं दोस्तों। और दिखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है, देखिए। और दोस्तों ये देखिए इसमें जो है ना, ये कमंडल जैसा एक एक जो है इस प्रकार की जो है डब्बे का डिजाइन बना रखा है, जिसको हम पकड़ भी सकते हैं, देखिए। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आपको खोल के दिखाता हूं ये च्यवनप्राश कैसा दिखता है। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए च्यवनप्राश की पैकिंग है। मैं नया लेकर के आया था, ये रहा, देखिए मैं नया लेकर के आया हुआ था। और बहुत अच्छी इसकी पैकिंग भी कर रखी है, और दिखने में भी बहुत ही सुंदर लग रहा है। ये देखिए दोस्तों, मैं अभी इसकी पैकिंग खोलता हूँ, साइड से खोलता हूँ, ठीक है। फाड़ ही देता हूँ इसको साइड से। ये देखिए ये मैंने फाड़ दिया। अब मैं इसमें जो है चम्मच डालता हूँ, ठीक है दोस्तों। और इसमें से मैं निकालता हूँ च्यवनप्राश, आपको दिखाता हूँ कैसा दिखता है। देखिए ये रहा, ये देखिए, ये देखिए ऐसा दिखता है च्यवनप्राश। दोस्तों ये हमारे रोगों को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर है। सर्दियों के समय में जिसको बहुत जल्दी जुकाम हो जाती है, खांसी हो जाती है, और उसके शरीर में दुर्बलता की समस्या है, उसको सांस फूलने की बीमारी है, उसको श्वास रोग है, तो वह व्यक्ति जो है पूरी सर्दी च्यवनप्राश खाए मित्रों, और ब्रह्मचर्य का पालन करे। आप देखेंगे कि उसके शरीर में जो है दोस्तों एक दिव्य प्रकार की एक शक्ति का संचार होगा, जो आपको रोगों से बचाएगी और आपके शरीर को हर पल एकदम एक्टिव रखेगी। तो दोस्तों आप च्यवनप्राश खाइए और सेहत बनाइए, बहुत बढ़िया है। आप देखिए मैंने आपको जैसा कि दिखाया भी है, ये देखिए ऐसा दिखता है। इसका जो रंग होता है एकदम काले रंग का होता है और हल्का चॉकलेटी रंग का होता है, आप देख सकते हैं। और बहुत बढ़िया दोस्तों ये च्यवनप्राश। और जो है देखिए, ये देखिए, और मैं आपको ये देखिए दोस्तों बहुत बढ़िया है, आप इसका सेवन करिए, मैं भी सेवन करूंगा। और बहुत ही उत्तम औषधि है, यदि आप इसका सेवन करते हैं तो दोस्तों आप निश्चित ही जो है कई रोगों से छुटकारा पा जाएंगे, खास करके जुखाम, खांसी, और दोस्तों सीने में दर्द तथा दुर्बलता, और मित्रों श्वास की यदि आपको समस्या है, यदि आपकी सांस फूलती है, तो ऐसी समस्याओं से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों बहुत बढ़िया है, आप च्यवनप्राश को खाइए और सेहत बनाइए, बहुत उत्तम है। और गर्म होता है दोस्तों यह च्यवनप्राश, और जब आप एक चम्मच सुबह खाइए आप, ठीक है। लेकिन दोस्तों च्यवनप्राश खाने के बाद पानी मत पीजिएगा, ठीक है। यदि आपको पानी पीना है तो कम से कम आपको 1 घंटा रुकना पड़ेगा, 1 घंटे बाद आप पानी पी सकते हैं, ठीक है। नहीं तो आप क्या करें मित्रों कि पहले पानी पी लें, फिर पानी पीने के आधे घंटे बाद जो है च्यवनप्राश का सेवन कर लें, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और शाम को जब खाना वाना खा ले, पानी वानी पी ले, सोते वक्त 1 चम्मच च्यवनप्राश खा लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों यदि आप दूध पीना चाहते हैं तो ऊपर से 1 गिलास दूध जरूर पी सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप सुबह भी खाना खाने के बाद 1 चम्मच खा सकते हैं, ठीक है। आप चाहे तो खाली पेट भी ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। बहुत बढ़िया है, आप इसका सेवन करिए और जो है च्यवनप्राश के फायदे लीजिए, बहुत उत्तम है च्यवनप्राश। तो उम्मीद करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी ही दिव्य औषधियों की जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें। यदि वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, घंटी जरूर दबाएं। जय हिंद।